नमस्कार स्टूडेंट्स, वेलकम अगेन टू एसेंशियल इलेक्ट्रिकल। आजना लेक्चर में एक नवा सब्जेक्ट विषय आप डिस्कशन करवाना चाहिए। ए सब्जेक्ट एटले स्विच केयर एंड प्रोटेक्शन। जो जेटको ना सिलेबस की बात करिए तो पावर सीस्टम पची इम्पोर्टंट कोई सब्जेक्ट के जे पावर सीस्टम नोज छे ए एटले के स्विच केयर एंड प्रोटेक्शन। तो आज पार्ट वन में हूँ तमने प्रीवियस ईयर ना इम्पोर्टंट क्वेश्चन छे एनु सॉल्यूशन करावीश। जयरे नेक्स्ट अगेन पार्ट में मलशू त्यारे एना रिलेटेड बीजा इम्पोर्टंट क्वेश्चन विषे पण आपणे डिस्कशन करीशुं। सो विथ दिस लेट गेट दिस लेक्चर स्टार्टेड। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जेटको 2017। हवे आजना लेक्चर में तो हूँ बधा क्वेश्चन तमने प्रीवियस ईयर ना करावानो ज छुं, बट एना साथे लास्ट में एक मैं तमारा माटे होमवर्क क्वेश्चन दर वक्तनी जेम राखेलो छे, जेनो आंसर तमारे मने कमेंट सेक्शन में आपवानो रहेशे। तो सौथी पहला स्टार्ट करिए क्वेश्चन नंबर वन। क्वेश्चन नंबर वन छे, फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ पावर सिस्टम अगेन्स्ट ट्रावलिंग वेव्स वी यूज व्हाट। शेना माटे प्रोटेक्शन नी वात करी छे, पावर सिस्टम ना प्रोटेक्शन अगेन्स्ट ट्रावलिंग वेव। शू यूज करी शकाय, सर्ज डायवर्टर, अर्थिंग स्क्रीन, ओवरहेड ग्राउंड वायर्स, एने डी ऑप्शन छे नन। तो आपणने खबर छे ओवरहेड ग्राउंड वायर नो यूज थशे डायरेक्ट लाइटनिंग स्ट्रोक नी अगेन्स्ट मां ट्रांसमिशन लाइन ना प्रोटेक्शन माटे। अर्थिंग स्क्रीन छे एनो यूज थतो होय छे सबस्टेशन मां, ट्रावलिंग वेव मां यूज थशे सर्ज डायवर्टर, एटले आपणो साचो ऑप्शन रहेशे ऑप्शन ए, सर्ज डायवर्टर विल यूज एज अ प्रोटेक्शन ऑफ पावर सिस्टम अगेन्स्ट ट्रावलिंग वेव्स। सेकेंड क्वेश्चन छे, द रेट ऑफ राइज ऑफ रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज डिपेंड्स ऑन वॉट। चार ऑप्शन आप्या छे, बोथ इंडक्टन्स एंड कैपेसिटन्स, टाइप ऑफ सर्किट ब्रेकर, इंडक्टन्स ऑफ सिस्टम, कैपेसिटन्स ऑफ सिस्टम। तो तमने ख्याल होय तो रेट ऑफ राइज ऑफ रिस्ट्राइकिंग वोल्टेज दैट इज नथिंग बट वी आर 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 इज इक्वल टू वी मैक्स डिवाइडेड बाय द स्क्वेर रूट ऑफ एल सी। ओके, सो वी आर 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 ना इक्वेशन में आवे छे स्क्वेर रूट ऑफ एल सी विच इज इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वेर रूट ऑफ इंडक्टन्स एंड कैपेसिटन्स। सो ऑब्वियसली आपणो आंसर ए करेक्ट रहेशे, કે એની વેલ્યુ કોના પર ડિપેન્ડ હશે, ઇન્ડક્ટન્સ અને કેપેસિટન્સ બંને ઉપર। સો આન્સર એ વિલ બી કરેક્ટ। ક્વેશ્ચન નંબર 3 છે, ધ રેટિંગ ઓફ ફ્યુઝ વાયર ઇઝ એક્સપ્રેસ્ડ ઇન વોટ। શેમાં તમારું રેટિંગ ફ્યુઝ વાયરનું હોય, એમ્પિયરમાં હોય, વોલ્ટમાં હોય, એમ્પિયર વોલ્ટમાં હોય કે એમ્પિયર આર્સમાં હોય, બહુ ઇઝી ક્વેશ્ચન છે। શેમાં હોય, એમ્પિયરમાં હોય, એટલા જ માટે તમારો જે ફ્યુઝ હોય એમાં આઈ સ્ક્વેર આર લોસિસ થશે, એના લીધે હીટ જનરેટ થશે, એના લીધે તમારો ફ્યુઝ મેલ્ટ થશે અને તમારા એપ્લાયન્સીસ છે એને તમે ફોલ્ટી પાર્ટથી ડિસ્કનેક્ટ કરી શકો। દેટ ઇઝ વોટ ધ ફંક્શન ઓફ ફ્યુઝ ઇન અ પાવર સિસ્ટમ। વિચ ઓફ ધ ફોલોઈંગ ઇઝ નોટ ટ્રુ ફોર સલ્ફર હેક્સાફ્લોરાઇડ ગેસ, દેટ ઇઝ નથિંગ બટ એસએફ સિક્સ ગેસમાં, તે કયું સેન્ટેન્સ છે સાચું નથી આપણે જોવાનું છે। ચાર ઓપ્શન આપેલા છે, તો પહેલા ઓપ્શન ડી થી ચાલુ કરીએ, ઇટ ઇઝ નોન ટોક્સિક। તો સાચી વાત છે, સલ્ફર હેક્સાફ્લોરાઇડ ગેસ છે એ નોન ટોક્સિક છે। ઓકે, તો આપણે તો નોટ ટ્રુ પૂછ્યું છે, તો આ તો આન્સર આપણો નથી। ઇટ હેઝ હાઈ ડાય ઇલેક્ટ્રિક સ્ટ્રેન્થ, તો સાચી વાત છે સલ્ફર આઈ મીન એસએફ સિક્સ ગેસ છે એની ડાય ઇલેક્ટ્રિક સ્ટ્રેન્થ છે, દેટ ઇઝ 2.5 ટાઈમ્સ એર। તો ઓપ્શન સી ઇઝ ઓલ્સો રાઇટ, સો આપણે તો નોટ ટ્રુ ફાઇન્ડ કરવાનું છે। ઇટ ઇઝ ઇલેક્ટ્રોનેટિવ ઇન નેચર, ઇટ ઇઝ ઓલ્સો કરેક્ટ, ઇટ ઇઝ હાઈલી ઇન્ફ્લેમેબલ, સો ધીસ ઇઝ ધ રોંગ, સો અવર આન્સર ઇઝ ઇ, ઇટ ઇઝ હાઈ ઇન્ફ્લેમેબલ। સો એસએફ સિક્સ ગેસ ઇઝ સ્ટ્રોંગલી ઇલેક્ટ્રોનેટિવ, દેટ ઇઝ કરેક્ટ। ઇટ ઇઝ હેવિંગ ડાયલેક્ટ્રિક સ્ટ્રેન્થ વિચ ઇઝ 2.5 ટાઈમ્સ હાયર દેન ઓફ એર, તો એ પણ સાચું છે, અને ઇટ ઇઝ કલરલેસ, ઓડરલેસ, નોન ટેક્સિક એન્ડ નોન ઇન્ફ્લેમેબલ ગેસ। તો ઓપ્શન એ છે એ ખોટો છે જેને આપણે પસંદ કરવાનું હતું, દેટ ઇઝ નોટ ટ્રુ ફોર એસએફ સિક્સ ગેસ, સો અવર આન્સર ઇઝ એ, ઇટ ઇઝ હાઈલી ઇન્ફ્લેમેબલ। નેક્સ્ટ ક્વેશ્ચન છે, ફ્યુઝ વાયર ઇઝ, કયું છે, નેવર ઇન્સર્ટેડ ઇન ન્યુટ્રલ વાયર, નોર્મલી ઇન્સર્ટેડ ઇન ફ્યુઝ વાયર, નોર્મલી ઇન્સર્ટેડ ઇન ન્યુટ્રલ વાયર એન્ડ નેવર ઇન્સર્ટેડ ઇન ફ્યુઝ વાયર। ક્યાં કનેક્ટ કરેલો હોય એના કરતાં આમાં ઇમ્પોર્ટન્ટ શું છે, ક્યાં કનેક્ટ કરવો જોઈએ નહીં, સો ઇટ શુડ બી નેવર ઇન્સર્ટેડ ઇન ટુ ન્યુટ્રલ વાયર, મારો ઓપ્શન એ ઇઝ કરેક્ટ। વેરી બેઝિક ક્વેશ્ચન, ફ્યુઝમાંથી આ બીજો ક્વેશ્ચન પૂછવામાં આવેલો છે। સિક્સ્થ ક્વેશ્ચન ઇઝ, ધ મોસ્ટ કોમન ટાઈપ ઓફ ફોલ્ટ ઇઝ, ઓપ્શન આપ્યો છે સિંગલ લાઇન ટુ ગ્રાઉન્ડ, ફેઝ ટુ ગ્રાઉન્ડ, થ્રી ફેઝ ટુ ગ્રાઉન્ડ એન્ડ ટુ ફેઝ ટુ ગ્રાઉન્ડ। ઓકે, તો અહીંયા આપણને ખબર છે મોસ્ટ કોમન ફોલ્ટ પૂછ્યો છે, તો મોસ્ટ કોમન કયો આવશે, સિંગલ લાઇન ટુ ગ્રાઉન્ડ ફોલ્ટ, જેનું ફ્રિકવન્સી ઓફ અકરન્સ ઇન અ પાવર સિસ્ટમ ઇઝ એપ્રોક્સિમેટલી 75%। ઓકે, લાઇન ટુ લાઇન અથવા ફેઝ ટુ ફેઝ છે એ ફોલ્ટની ફ્રિકવન્સી ઓફ અકરન્સ આઈ મીન એપ્રોક્સિમેટલી 10% છે, થ્રી ફેઝ ફોલ્ટ છે દેટ ઇઝ ઓલમોસ્ટ 5%, અને બાકીના રહ્યા એ કયા હશે, ટુ ફેઝ ટુ ગ્રાઉન્ડ કાઇન્ડ ઓફ ફોલ્ટ છે। ઓકે, સો અવર કરેક્ટ આન્સર વિલ બી સિંગલ ફેઝ ટુ ગ્રાઉન્ડ ફોલ્ટ। સેવન્થ ક્વેશ્ચન છે, ઇન એર બ્લાસ્ટ સર્કિટ બ્રેકર રેઝિસ્ટન્સ સ્વિચિંગ ઇઝ યુઝ ટુ
शेना माटे यूज थाय छे रेजिस्टन्स स्विचिंग शेना क्या सर्किट ब्रेकर में एर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर की बात करी है तो एर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर में रेजिस्टन्स स्विचिंग यूज थाय छे। सौथी पहेला तो आ वात याद राखवानी रहेशे अने ए थाय छे यूज डेम्प आउट फास्ट ट्रांसियंट माटे। ओके तो तमने ख्याल होय तो तमारू जे सर्किट ब्रेकर होय एनी पेरेलल में आपणे रेजिस्टर कनेक्ट करीए छीए टू डेम्प आउट द फास्ट ट्रांसियंट। सो अवर आंसर ए विल बी करेक्ट। सो रेजिस्टन्स स्विचिंग इन अ सर्किट ब्रेकर रिफर टू अ मेथड एडोप्टेड फॉर डेम्पिंग द ओवर वोल्टेज ट्रांसियंट ड्यू टू द करंट चॉपिंग एंड दैट इज नथिंग बट कैपेसिटिव करंट ब्रेकिंग। ओके क्वेश्चन नंबर 8 इज सर्किट ब्रेकर यूजुअली ऑपरेट्स अंडर विच कंडीशन। क्या क्या आपी है कई स्टेट आपेली है सब ट्रांसियंट स्टेट स्टेडी शॉर्ट सर्किट करंट। ओके दैट इज नथिंग बट स्टेडी स्टेट ट्रांसियंट स्टेट ऑफ शॉर्ट सर्किट करंट। तो आप सर्किट ब्रेकर क्यारे ऑपरेट थे तो आपने ख्याल हो तो इनिशियली फॉर फ्यू साइकल देर विल बी अ सब आई मीन सब ट्रांसियंट स्टेट देन विल बी ट्रांसियंट स्टेट एंड आफ्टर दैट इट विल बी अ स्टेडी स्टेट। ओके सो योर आई मीन योर सर्किट ब्रेकर शुड ऑपरेट इन दिस फर्स्ट रीजन दैट इज नथिंग बट सब ट्रांसियंट स्टेट ऑफ शॉर्ट सर्किट करंट। आंसर ए विल बी करेक्ट। नवमो क्वेश्चन है करंट रेटिंग इज नॉट नेसेसरी इन केस ऑफ वॉट आइसोलेटर सर्किट ब्रेकर्स लोड ब्रेक स्विचेस सर्किट ब्रेकर एंड लोड ब्रेक स्विचेस। तो अहीं आंसर आवशे आंसर ए विल बी करेक्ट आइसोलेटर कारण के आइसोलेटर ने अपने यूज करता होइए जे तमारो इक्विपमेंट है लेट्स से सर्किट ब्रेकर की बात करो तो सर्किट ब्रेकर नो मेंटेनेंस करवो सो फर्स्ट वी ओपन द कॉन्टेक्ट ऑफ सर्किट ब्रेकर अने पछी ज्यारे करंट जीरो थई जशे त्यारे आपणे आइसोलेटर ने ओपन करीशुं एटले आइसोलेटर नुं करंट रेटिंग इम्पोर्टेंट नथी कारण के आपणे एने जीरो करंट अथवा नो करंटे ओपन करता होईए छीए। ओके सो आंसर ए आइसोलेटर विल बी करेक्ट। टेन्थ क्वेश्चन छे विच ऑफ द फॉलोइंग रिले इज यूज्ड ऑन लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन। चार रिलेना ऑप्शन आपेला छे लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन में क्यों यूज थाय छे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन घणी बधी वार पूछाय छे अने इजी क्वेश्चन छे। आंसर ए मो रिले शेना माटे यूज थाय छे लॉन्ग ट्रांसमिशन लाइन माटे। इम्पीडन्स रिले अने रिएक्टन्स रिले नी पण आपणने खबर होवी जोईए इम्पीडन्स रिले मीडियम ट्रांसमिशन लाइन में यूज थशे अने रिएक्टन्स रिले शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन में यूज थशे। ओके इलेवंथ क्वेश्चन छे बर्डन ऑफ अ प्रोटेक्टिव रिले इज द पावर ब्लैंक। शू छे बर्डन शू छे बर्डन इज नॉट नथिंग बट अ काइंड ऑफ रेजिस्टर। ओके एंड देट विल गोइंग टू एब्सॉर्ब बाय द सर्किट ऑफ रिले। सो आंसर ए विल बी करेक्ट वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन। ट्वेल्थ क्वेश्चन अने 2017 ना पावर सिस्टम प्रोटेक्शन ना क्वेश्चन जोईए छे एनो लास्ट क्वेश्चन छे आर्क इन अ सर्किट ब्रेकर इज इंटरप्टेड एट वॉट। ओके आर्क छे सर्किट ब्रेकर में ए आपणे क्यारे इंटरप्ट करवी जोईए सो इट शुड बी इंटरप्ट एट झीरो करंट के जेथी जे सर्किट ब्रेकर ना कॉन्टेक्ट छे त्यां आर्क करंट ओछो फ्लो थाय स्पार्किंग ओछू थाय एटला माटे झीरो करंटे आपणे एने इंटरप्ट करवो जोईए। सो दिस आर द 12th क्वेश्चन के जे आनी पहेलानी एग्जाम एटले के जेटको 2017 में पूछवामां आवेला हता। आ क्वेश्चन में कोई जगह डाउट होय तो तमे कमेंट सेक्शन में मने कमेंट करी शको छो। ए सिवाय होमवर्क में हूँ तमने एक क्वेश्चन आपवा मागुं छुं जे छे विच टाइप ऑफ कनेक्शन इज एम्प्लॉयड फॉर करंट ट्रांसफॉर्मर फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ स्टार डेल्टा कनेक्टेड थ्री फेज ट्रांसफॉर्मर। के भाई आपणी पासे स्टार डेल्टा कनेक्टेड थ्री फेज ट्रांसफॉर्मर छे। ओके तो एना माटे सीटी छे तो ए केवा टाइपनुं कनेक्शन होवुं जोईए। चार ऑप्शन आपे छे डेल्टा डेल्टा स्टार स्टार डेल्टा स्टार अने स्टार डेल्टा। तमारा आंसर छे तमारे मने कमेंट सेक्शन में सबमिट करवाना रहेशे। बहु इम्पोर्टेंट क्वेश्चन छे घणी बधी एक्जाम में घणी बधी वार पूछायेलो छे बहु इजी छे बट स्टील आई होप के तमने जो ना आवड़े तो तमे मने कमेंट सेक्शन में जणावजो हूँ नेक्स्ट विडियो में एने पाछो इन्क्लूड करीश। सो आई थिंक दिस इज ऑल अबाउट टुडेज लेक्चर। ज्यारे नेक्स्ट लेक्चर में मळशुं त्यारे बीजा घणा बधा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन छे કે જે આ વિડીયોમાં કવર નથી કર્યા કેમ કે એ ગયા વખતે પૂછાયા નહોતા બટ આ વખતે જેટકોમાં પૂછાવાની પૂરી શક્યતા છે। સો નેક્સ્ટ પાર્ટમાં મળશું ત્યારે ઇમ્પોર્ટન્ટ ક્વેશ્ચન જે આ વખતે જેટકોમાં પૂછાઈ શકે છે એને કવર કરશું। એ સિવાય તમને કોઈ પણ ડાઉટ હોય ક્વેશ્ચન હોય નોન ટેકનિકલ રિલેટેડ ટેકનિકલ રિલેટેડ તમે મને ગમે ત્યારે કોન્ટેક્ટ કરી શકો છો। મારી કોન્ટેક્ટ ડિટેલ તમને ડિસ્ક્રિપ્શનમાં મળી જશે। જો વિડીયો સારો લાગ્યો હોય તો વિડીયોને લાઈક કરજો કમેન્ટ કરજો તમારા ફીડબેક કે જેથી મને નેક્સ્ટ વિડીયોમાં અપડેટ્સ કરવાની ખબર પડે। અધરવાઇઝ ધીસ ઇઝ ઓલ અબાઉટ ટુડેઝ લેક્ચર સી યુ ગાઈઝ ઇન માય નેક્સ્ટ વિડીયો થેન્ક યુ સો મચ।